हे फ्रेंड्स, आज कनिका के स्कूल में रेन डे सेलिब्रेशन होना था, बट बारिश ना होने की वजह से वो सेलिब्रेट नहीं हो पाया और कनिका बहुत खुश थी इस चीज़ को लेके। तो देखते हैं उसका मूड कैसा है। आई थिंक मूड खराब होएगा और मैं भी लेट हो गई हूँ और ट्रैफिक बहुत था रोड पे, जैसा आप देख रहे हो। चलो लेट्स कंटिन्यू टू वॉच कि कनिका का मूड अभी आज कैसा है। मैं कनिका के स्कूल में पहुंच गई हूँ। देखते हैं कनिका का मूड, जाते हैं स्कूल में। हाय कनिका, हेलो मैम, कैसे हो? कैसे रहा आज आपका फीलिंग? रेन डे सेलिब्रेशन हुआ है? हुआ पर रेन में नहीं, पाइप में। किसमें हुआ? रेन में नहीं, पाइप में। पाइप में। ओके, आपका रेन डे सेलिब्रेशन हुआ? वैसे सच में बताओ कैसा हुआ? मजा आया? इधर इधर कैसे हुआ? रेन में हुआ? रेन में पक्का रेन थी? पाइप से रेन किया तो उससे बारिश, उस बारिश में हुआ रेन डे। ओके, बड़ा मजा आया था। बड़ा हाँ? कितना? अब का मूड अच्छा है क्योंकि उन्होंने पाइप से रेन किया स्कूल वालों ने, जिससे सभी बच्चे आज खुश हैं कि उनका रेन डे सेलिब्रेट हो पाया। कनिका भी खुश है ना कनिका? हाँ। हैप्पी ना? हैप्पी कितना? बहुत। पक्का? हाथ छोड़ के दिखाओ। नहीं, गिर जाओगे। ऐसा से हाय टू सब फ्रेंड्स। एंजॉय किया पाइप रेन में नहा करके, जिससे वो बड़ा खुश है। गाइस अभी देखना कनिका की डिमांड। कनिका कहाँ पे जाना अभी? बंस। किस पे? बंस। बंस पे क्या करने जाना है? बर्गर खाने। वो जरूरी नहीं है। कनिका की डिमांड थी बंस पे जाने का, तो हम बंस पे क्या करने आए हैं? बंस पे बर्गर खाने आए हैं। पक्का खाना है? हाँ, और आते हुए आइसक्रीम खानी है। और देखो ये वाला फ्लेवर। अभी एक डिमांड और, आइसक्रीम खाना है। ओके चलो फिर चलते हैं बर्गर खाने। कनिका आ चुके बंस पे, बर्गर हमने ऑर्डर कर दिया है, आने वाला है। लेट्स एंजॉय। बर्गर आ गया। कनिका इज वेरी हैप्पी। हैप्पी ना कनिका? हाँ, इधर इधर बर्गर हो गया। अब चलते हैं घर की तरफ। कनिका नहीं, झूले बहुत हो चुके हैं। चलो अब हम चले घर पे। इधर देखो, मैंने आइसक्रीम की डिमांड की थी। मैंने भी आइसक्रीम की डिमांड की हो थी। गया। और जो ये अंदर से ऐसे। हे गाइस, अब मैं अपना आइसक्रीम सैंडविच खा रही हूँ। यम्मी है।